Dear students, now we have to discuss the exercise number 8 of lesson number 13. Question is, accomplish the following conversion. Here there will be 9 conversion is given to you. We are discussing the sets of 3. The first one is nitrobenzene to benzoic acid. Question 1 is what? Nitrobenzene to benzoic acid. So number 1, nitrobenzene to benzoic acid. Friends, nitrobenzene का formula पता है, benzene के ऊपर NO2, and benzoic acid का formula भी पता है, benzene के ऊपर C-double-H. Now, first of all, we have to take benzene and then NO2. This is your nitrobenzene. Okay, now to obtain this benzoic acid, C-double-H group, we must be required cyanide group. उल्टा सोचो, for benzoic acid मेरे पास क्या होना चाहिए? Group who contains CN part, okay? CN part कैसे लेगा benzene के ऊपर? तो I must be required BDS, BDS मतलब benzene diazonium chloride. How we can obtain benzene diazonium chloride? It can be obtained from aniline. And how aniline is obtained from nitrobenzene? So friends, we are knowing that we have to take a reduction reaction. Reduction. This reduction reaction takes place with SN / HCl. Either we can take Fe plus HCl, also we can take 3H2 is take place. 2 oxygen and 4 hydrogen is liberated, minus kya hoga? 2H2O. And what we can get, friends? So benzene ke upar NH2. This is known as a aniline, either benzenamine, either we can say that aminobenzene. Now friends, we have to move towards to diazotization. This reaction is take place with NaNO2 plus 2HCl. The reaction is carried out at 273 to 278 Kelvin temperature. What happens, friends? NaCl is liberated, minus 2H2O, and we obtain BDC. BDC means what? Benzene ke upar N triple bond and N Cl plus and minus. This is called your BDC. BDC means benzene diazonium chloride. Now this BDC is undergoing Sandmeyer reaction. Which reaction? Sandmeyer. Sandmeyer reaction is take place with CuCN plus KCN. It is take place with whom? CuCN plus KCN. Okay friends, so yahan se ye K aur Cl jaake milega minus KCl, ye do N milega minus N2, and we obtain this product. The name of this product is cyanobenzene. And finally, this cyanobenzene undergoing hydrolysis with dilute H2SO4, we have to take 2 moles of H2O. What happens? A nitrogen, 3 hydrogen ke saath jaake minus karega NH3, and we obtain this product. Name of the product is benzoic acid. Okay friends, to pehle kya kiya? Reduction, aniline, diazotization se mila BDC, phir Sandmeyer kiya cyanobenzene, aur phir uska kya kiya dosto? Hydrolysis, then we can get benzoic acid. Is that clear? Now friends, we have to discuss the second question. What is the second question with us? Benzene to metabromo phenol. Friends, benzene ka structure ko sabko pata hai. This is our benzene. And metabromophenol, so this is the structure of metabromophenol. Friends, so first of all, it can be obtained by two methods. First of all, we
we are doing the sulfonation, the reaction mentioned in eleven signs. Okay, sulfonation of benzene. This sulfonation is carried out with fuming H2SO4. SO3H electrophile is obtained. This SO3H plus is introduced here in benzene ring. We obtain BSA. What is the meaning of BSA, dosto? Benzene sulfonic acid. Now here we have to move for bromination. Bromination is take place with Br2/FeBr3 catalyst. What happens, friends? Br plus electrophile is obtained. Minus kya hoga? HBr. Due to the metadirectic effect of this SO3H plus, bromine is introduced in meta position. So here we can get this product, and the name of the product is meta bromo BSA. BSA का मतलब क्या बोलने का दोस्तों? Benzene sulfonic acid. और अगर इसका आगे fusion किया जाए, fusion with solid NH, तो ये SO3H ये Na के साथ जाएगा और ये OH यहाँ पे joint हो जाएगा. We can obtain meta bromo phenol. Okay friends, तो ये पहला method है. Either हम सबसे पहले उसका अगर nitration करें, कौन सा friends? Nitration. This is the other method. Nitration किया है. Nitration करूंगा किसके साथ? Concentrated HNO3 plus concentrated H2SO4. Nitration करने से क्या produce होगा? NO2 plus electrophile produce होगा, minus हो जाएगा आपका H2O. ये NO2 benzene में introduce हो जाएगा. This is called your NO2, मतलब क्या? Nitrobenzene. Is it clear, friends? Now this NO2 is metadirecting like SO3H. तो यहां से मैं मूव करूंगा किसके ऊपर? Bromination reaction. This bromination reaction is take place with Br2/FeBr3 catalyst. Br plus electrophile is obtained, minus हो जाएगा HBr, और ये Br चला जाएगा meta position पे. We can get what, friends? यहाँ NO2 और यहाँ पे Br. This is called as your meta bromo NB. NB का मतलब क्या दोस्तों? Nitrobenzene. Is that clear? Okay. अब क्या करेंगे दोस्तों इसके आगे? I have to follow reduction. क्या? Reduction reaction. Reduction reaction किसके साथ करने का दोस्तों? ये लिखा हुआ है. SN/HCl. Either you can take Fe/HCl also. Reaction होगा 3H2 के साथ, minus हो जाएगा 2H2. ये दोनों oxygen चले जाएंगे और hydrogen add होगा. याद रखो दोस्तों, जहां हाइड्रोजन ऐड होता है उसको हम बोलते हैं रिडक्शन रिएक्शन. तो NO2 की जगह पे कौन सा इफेक्ट मिलेगा अपने को, फ्रेंड्स? तो यहां मिलेगा NH2 और यहां आ जाएगा कौन दोस्तों? Br. इसका नाम होगा क्या? मेटा ब्रोमो एनिलीन. क्या नाम होगा? मेटा ब्रोमो एनिलीन. इज दैट क्लियर? ओके. अब उसका दोस्तों बाय डिफॉल्ट आई हैव टू फॉलो this reaction. The name of the reaction is what? Diazotization. This diazotization reaction is take place with NaNO2 plus 2HCl, and the temperature we have to always maintain 273 to 278 Kelvin. Dear friends, ये लिखना बहुत जरूरी है, because diazonium salt is unstable at high temperature, so reaction conditions should be taken lower condition, right? तो यहां पर अपने को मिलेगा क्या? यहां पे ब्रोमीन और यहां पे मिलेगा N ट्रिपल बॉन्ड N Cl. ये प्लस और ये माइनस. इसका नाम होगा क्या दोस्तों? मेटा ब्रोमो BDC. मेटा ब्रोमो BDC मतलब मेटा ब्रोमो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड. और ये मेटा ब्रोमो बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड का
मैं रिएक्शन करूंगा कौन सा दोस्तों, हाइड्रोलिसिस। कौन सा रिएक्शन? हाइड्रोलिसिस रिएक्शन विद डाइल्यूट H2SO4 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर इज टेक प्लेस। तो क्या होगा, इसके दो पार्ट हो जाएंगे H+ एंड OH। ये H+ Cl के साथ जाके करेगा -HCl, दो एनएच मिलके हो जाएगा -N2 और ये OH यहां बैठ जाएगा, वी कैन गेट व्हाट, मेटा ब्रोमोफिनोल। क्या मिलेगा दोस्तों, मेटा ब्रोमोफिनोल। इज दैट क्लियर? तो ये आपका दूसरा कन्वर्जन था, आइदर आप सल्फोनेशन, ब्रोमिनेशन और फ्यूजन करो, ये 11th का मेथड। और अगर हम ये चैप्टर के बारे में बात करें तो पहले नाइट्रोजन, देन आफ्टर ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन क्यों किया, बिकॉज़ NO2 इज मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप। देन आफ्टर रिडक्शन, देन आफ्टर डाइल्यूशन एंड देन आफ्टर हाइड्रोलिसिस। तो इस तरह से दोस्तों आप ये कर सकते हो। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्वेश्चन नंबर 3। व्हाट इज द थर्ड क्वेश्चन? तो लिखा है बेंजोइक एसिड टू एनिलीन। क्या? बेंजोइक एसिड टू एनिलीन। तो दोस्तों बेंजोइक एसिड का स्ट्रक्चर क्या है? तो बेंजीन के ऊपर C OH और एनिलीन का फॉर्मूला क्या है? बेंजीन के ऊपर NH2। तो फ्रेंड्स यहां सबसे पहले मैं रिएक्शन करूंगा NH3 के साथ, ये पूरा NH3 यहां ऐड हो जाएगा, वी कैन गेट इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बेंजीन के ऊपर C OH NH4 हो जाएगा, प्लस और माइनस। इसका नाम होगा अमोनियम बेंजोएट। जैसे मैं इसको हीट करूंगा फ्रेंड्स, तो क्या होगा, यहां से दो हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन लिबरेट हो जाएगा इन द फॉर्म ऑफ H2O और मुझको मिलेगा बेंजीन के ऊपर CONH2 जिसका नाम है बेंजामाइड। क्या नाम है फ्रेंड्स? बेंजामाइड। और आप सबको पता है बेंजामाइड का दोस्तों मैं होफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन करूंगा, होफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन होगा Br2+4NaOH, इधर Br2+4KOH भी ले सकते हो। तो यहां से CO निकल जाएगा एंड यू कैन गेट बेंजीन के ऊपर NH2, दिस इज योर एनिलीन। एंड द बाय प्रोडक्ट, द बाय प्रोडक्ट व्हिच इज ऑब्टेन ड्यूरिंग द रिएक्शन इज 2NaBr प्लस Na2CO3 प्लस 2H2O, दिस इज द बाय प्रोडक्ट ऑब्टेन ड्यूरिंग द रिएक्शन। 4Na में से 2Na दो Br के साथ रिएक्शन करके बनाएगा 2NaBr, बाकी 2Na रह गए, यहां से CO गया और ये चार ऑक्सीजन में से और दो ऑक्सीजन ऐड होंगे, वी कैन गेट Na2CO3 और बाकी रहा 4 हाइड्रोजन एंड 2 ऑक्सीजन मतलब 2H2O। तो दोस्तों ये इस तरह से आपको फर्स्ट सेकंड और थर्ड कन्वर्जन करने का है। नाउ उसके बाद हम बात करेंगे किसके बारे में, 4th, 5th एंड 6th। ओके फ्रेंड्स, तो इसको बराबर से ध्यान से देख लीजिए, पोस्ट करके लिख भी लीजिए। Now students, we have to discuss 4th, 5th and 6th. 4th one is aniline 2,2,4,6 tribromofluorobenzene. तो यहाँ लिखेंगे नंबर 4 और क्वेश्चन है क्या, aniline 2 क्या है, 2,4,6 tribromofluorobenzene। तो ये जो कन्वर्जन है दोस्तों कैसे करेंगे हम, तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए, व्हाट इज द स्ट्रक्चर ऑफ 2,4,6 ट्राइब्रोमोफ्लोरोबेंजीन। तो ये उसका स्ट्रक्चर है, यहां पे अगर ब्रोमो ले तो ब्रोमो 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 और F, इसको सेंटर में बना दो, दिस इज योर 2,4,6 ट्राइब्रोमोफ्लोरोबेंजीन। और वो बनाने का बोला है दोस्तों हमको कहां से, तो बेंजीन के ऊपर NH2, दिस इज एनिलीन। तो दोस्तों व्हाट इज द रिएक्शन कंडीशन, तो पहले हमको ब्रोमीन इंट्रोड्यूस करने का है, कौन कौन से पोजीशन पे, 2 4 एंड 6। तो हियर आई हैव टू डू सिंपली ब्रोमिनेशन,
This bromination is take place with 3 BrO in aqueous medium. So here from 2nd, 4th and 6th position, hydrogen is eliminated and there is a liberation of what? HBr. Like how much more? 3 moles. And 3 bromine is introduced here. We can get 2, 4, 6. This is your 2,4,6 tribromoaniline, TBA, tribromoaniline, okay? Now, friends, here actually I have to go with which reaction? Diazotization. Yeah? Diazotization. And this diazotization reaction is carried out with NaNO2 plus HBr4. NaNO2 plus क्या दोस्तों HBr4 reaction is carried out at 273 to 278 Kelvin. तो यहाँ मिलेगा आपने को क्या? तो बेंजीन के ऊपर N2BF4 यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस और ये सब जगह पे क्या? सेकंड, फोर्थ एंड सिक्स्थ पोजीशन के ऊपर ब्रोमीन, इसको बोलेंगे हम 2,4,6 ट्राई ब्रोमो बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरो बोरेट. क्या नाम? 2,4,6 ट्राई ब्रोमो बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरो बोरेट. ओके, और इसका सिंपली हीटिंग करूंगा मैं दोस्तों, तो ये BF4 में से चला जाएगा BF3, एक फ्लोरीन बाकी रहेगा, गर्म करने से नाइट्रोजन भी चला जाएगा, बाकी क्या रहा है? फ्लोरीन यहाँ गया. We can get this product और इसका नाम होगा क्या? 2,4,6 tribromofluorobenzene. शॉर्टकट में लिखा है लेकिन दोस्तों आप फुल नेम लिखना पड़ेगा एग्जाम के अंदर, 2,4,6 tribromofluorobenzene. ओके दोस्तों, तो पहले क्या किया? ब्रोमिनेशन एक्वेरियस के साथ तो मुझको मिल गया क्या? 2,4,6 tribromoaniline. डायजोनेशन से मिला 2,4,6 tribromo बेंजीन डाइजोनियम फ्लोरोबोरेट और इसको गर्म किया तो मिल गया क्या? 2,4,6 tribromofluorobenzene. इज दैट क्लियर? नाउ फ्रेंड्स, वी हैव टू मूव टुवर्ड्स टू द क्वेश्चन नंबर 5. एंड द 5th क्वेश्चन इज बेंजाइल क्लोराइड 2-2-phenyl ethanamine. तो सबसे पहले दोस्तों स्ट्रक्चर पता होना चाहिए. बेंजाइल क्लोराइड का मतलब क्या? बेंजीन के ऊपर CH2Cl, इतने पार्ट को हम बोलते हैं बेंजाइल. तो इसका नाम क्या होगा दोस्तों? बेंजाइल क्लोराइड. और चाहिए क्या आपको? तो यू रीड, आपको चाहिए क्या? ये 2-phenyl ethanamine, ये हो गया आपका 2-phenylethanamine. क्या? 2-phenylethanamine, 2-phenylethanamine. ओके, अब आपको पता है कि भाई CH2NH2 ग्रुप लाने का है, आई मस्ट बी रिक्वायर्ड साइनाइड ग्रुप एट हियर. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू डू दिस रिएक्शन. रिएक्शन टेक प्लेस विद अल्कोहल KCl एंड पोटेशियम साइनाइड. ये K और Cl जाके बनाएंगे माइनस KCl और ये Cl यहाँ ज्वाइंट हो जाएगा. वी कैन गेट बेंजीन के ऊपर CH2Cl. बेंजीन के ऊपर क्या? CH2Cl. जैसे इतने पार्ट को बेंजाइल बोला था, ऐसे इतने पार्ट को भी मैं क्या बोलूंगा दोस्तों? बेंजाइल. नाम क्या होगा इसका? बेंजाइल साइनाइड. क्या होगा दोस्तों? बेंजाइल साइनाइड. और ये बेंजाइल साइनाइड का आगे रिएक्शन होगा रिडक्शन. दिस रिडक्शन इज टेक प्लेस विद LiAlH4. LiAlH4 का नाम लिथियम एल्युमिनियम हाइड्राइड. रिएक्शन टेक प्लेस विद 2H2. तो दो हाइड्रोजन इधर आएंगे, दो हाइड्रोजन इधर आएंगे. We can get CH2CH2NH2, जिसका नाम होगा 2-phenylethanamine. Is it clear friends? तो पहले क्या किया? अल्कोहलिक KCl, बेंजाइल क्लोराइड और फिर रिडक्शन. And now we have to move towards to the sixth one. Sixth one is what?
लिखा गया है क्लोरोबेंजीन, क्लोरोबेंजीन टू पैरा क्लोरो एनिलीन, क्लोरोबेंजीन टू क्या पैरा क्लोरो एनिलीन। दोस्तों ये स्ट्रक्चर है आपका क्लोरोबेंजीन का और ये स्ट्रक्चर है आपका पैरा क्लोरो एनिलीन का, पैरा क्लोरो एनिलीन। कैसे बनेगा दोस्तों, सिंपल, आपको पैरा पोजीशन के ऊपर NH2 ग्रुप लाने का है। NH2 ग्रुप लाने के लिए मेरे पास कंपल्सरी NO2 ग्रुप पैरा पोजीशन पे होना चाहिए, इसका मेरे को करना पड़ेगा नाइट्रेशन। नाइट्रेशन इज कैरिड आउट विद कंसंट्रेटेड HNO3 प्लस कंसंट्रेटेड H2SO4, NO2 प्लस इलेक्ट्रोफाइल ग्रुप इज प्रोड्यूस। ये NO2 प्लस जाएगा कहां पे, पैरा पोजीशन पे। दोस्तों यहां पे दो दो प्रोडक्ट मिलता है, ऑर्थो एंड पैरा, ये आपका हो गया पैरा प्रोडक्ट। साथ में ऑर्थो प्रोडक्ट भी मिलता है, बट पैरा इज ऑलवेज मेजर प्रोडक्ट। इसका नाम होगा क्या, पैरा क्लोरो नाइट्रोबेंजीन, जिसको मैं शॉर्टकट में लिखता हूं NB, पैरा क्लोरो नाइट्रोबेंजीन। और ये पैरा क्लोरो नाइट्रोबेंजीन NO2 का NH2 में कन्वर्जन करने का कार्य होगा कोविड रिडक्शन। रिडक्शन किसके साथ होता है दोस्तों, क्या लिखूंगा मैं, SN/HCl, कितना हाइड्रोजन, 3 हाइड्रोजन माइनस क्या हो जाएगा दोस्तों, देख सकते हो 3 हाइड्रोजन में से 4 और 2 के साथ जाके क्या होगा -2H2O, और हाइड्रोजन यहां ऐड हो गया, वी कैन गेट पैरा क्लोरो एनिलीन। इज इट क्लियर? तो दोस्तों ये हो गया आपका 5th, 4th, 5th, 10th, 6th। नाउ वी आर डिस्कसिंग द रेस्ट 3, बट जस्ट इसको अच्छी तरह से लिख दीजिए। ओके फ्रेंड्स, नाउ स्टूडेंट्स वी हैव टू डिस्कस द रेस्ट 3 कन्वर्जंस। नंबर 1 इज, 7th वन इज एनिलीन टू पैरा ब्रोमो एनिलीन। तो यहां पे मैं लिखूंगा सबसे पहले एनिलीन, एनिलीन टू पैरा ब्रोमो एनिलीन। फ्रेंड्स पहले तो स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे, ये रहा आपका एनिलीन, एनिलीन मतलब बेंजीन के ऊपर NH2, दिस इज योर एनिलीन राइट। एनिलीन को दूसरे वर्ड में बेंजामाइन भी बोलते हैं, आइदर अमीनो बेंजीन भी बोलते हैं। एंड देन आफ्टर जो आपको प्रोडक्ट चाहिए, वो प्रोडक्ट कौन सा चाहिए, विच प्रोडक्ट यू वांट माय डियर फ्रेंड्स, तो पैरा ब्रोमो एनिलीन, ये दिस इज योर पैरा ब्रोमो एनिलीन। हाउ यू विल गेट दिस प्रोडक्ट फ्रेंड्स। तो सबसे पहले अगर हम सोचे कि सर इसका सीधा ब्रोमिनेशन कर दे एक्वाइस ब्रोमीन के साथ तो क्या होगा, क्योंकि आगे वाले कन्वर्जन में इसमें था ही एनिलीन 2,4,6 ट्राई ब्रोमो फ्लोरोबेंजीन में क्या किया, पहले हमने ब्रोमिनेशन किया था, चेक करो वीडियो में आगे, तो वहां पे लेकिन डायरेक्ट मिल गया कि आपने 2,4,6 डेरिवेटिव, क्या मिला 2,4,6 डेरिवेटिव, बट हियर वी वांट ओनली पैरा डेरिवेटिव्स, ऑर्थो पे चाहिए नहीं, इसलिए पहले सबसे पहले मेरे को करना पड़ेगा इसका क्या रिएक्शन का नाम है एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन रिएक्शन इज टेक प्लेस विद CH3COCl और CH3COCl का नाम है एसिटाइल क्लोराइड, बराबर। तो यहां से H और Cl जाके हो जाएगा माइनस क्या दोस्तों, HCl। इंस्टेड ऑफ एसिटाइल क्लोराइड यू कैन यूज एसिटिक एनहाइड्राइड आल्सो। अगर आप एसिटिक एनहाइड्राइड यूज करेंगे तो यहां HCl की जगह पे एसिटिक एसिड लिबरेट होगा। ओके, तो अब मुझको मिलेगा क्या, ये H चला गया Cl के साथ, तो बाकी क्या रहा फ्रेंड्स, तो बेंजीन के ऊपर NHCOCH3 और इसका नाम है दोस्तों एसिटैनिलाइड, एसिटैनिलाइड। ओके, दिस इज योर व्हाट, एसिटैनिलाइड। अब ये एसिटैनिलाइड का रिएक्शन करना पड़ेगा ब्रोमिनेशन। ब्रोमिनेशन रिएक्शन इज टेक प्लेस विद Br2 / acetic acid,
इसके साथ होगा दोस्तों Br2 ऑब्लिक एसिड की एसिड, तो अब पैरा पोजीशन पे से H एक Br के साथ जाके माइनस हो जाएगा HBr, और ब्रोमीन अब आ जाएगा कौन सी पोजीशन के ऊपर दोस्तों, पैरा पोजीशन के ऊपर, तो इसको हम बोलेंगे क्या, पैरा ब्रोमो एसिटानिलाइड, क्या पैरा ब्रोमो एसिटानिलाइड, और ये पैरा ब्रोमो एसिटानिलाइड का दोस्तों क्या किया जाएगा, हाइड्रोलिसिस विद H2O इन द प्रेजेंस ऑफ डाइल्यूट H2SO4, क्या हो जाएगा, तो ये जो आपका एसिटाइल ग्रुप है वो H2O के दो पार्ट पड़ेंगे H+ एंड OH-, उसमें OH के साथ रिमूव होगा -Cl3C(OH), और ये हाइड्रोजन यहां चला जाएगा, वी कैन गेट व्हाट, NH2 अगेन, तो द प्रोडक्ट नेम इज पैरा ब्रोमो एनिलीन। तो सबसे पहले क्या किया दोस्तों, एसिटाइलेशन से एसिटाइलेट बनाया, फिर ब्रोमिनेशन किया एसिटिक एसिड की प्रेजेंस में, तो ब्रोमीन पैरा पोजीशन पे ही रहा, ऑर्थो पे जाता नहीं है, एंड डाइल्यूट H2SO4 के साथ हाइड्रोलिसिस किया, वी कैन ऑब्टेन अगेन NH2 ग्रुप इंस्टेड ऑफ एसिटाइल। ओके नाउ दोस्तों वी हैव टू मूव टुवर्ड्स टू द क्वेश्चन नंबर 8, और क्वेश्चन नंबर 8 कौन सा है, बेंजामाइड, बेंजामाइड टू एनिलीन, बेंजामाइड टू टोल्युइनेसाइड। तो दोस्तों बेंजामाइड का फॉर्मूला सबको पता है, बेंजामाइड मतलब क्या, बेंजीन के ऊपर CONH2, इसको मैं बोलूंगा क्या दोस्तों, बेंजामाइड। ओके और टोल्युइन का स्ट्रक्चर भी सबको पता है, टोल्युइन का स्ट्रक्चर है क्या दोस्तों, बेंजीन के ऊपर CH3 जिसको हम बोलते हैं टोल्युइन, आइदर IUPAC नेम है इसका मिथाइल बेंजीन, टोल्युइन का दूसरा IUPAC नेम क्या है दोस्तों, मिथाइल बेंजीन। तो अगर यही करना होता बेंजामाइड को मिथाइल बेंजीन पूछे तो आपको यही करने का। ओके दोस्तों तो सबसे पहले आपको पता चलना चाहिए कि भाई बेंजामाइड है, तो बेंजामाइड का रिएक्शन करके आप बना एनिलीन, क्यों, क्योंकि दोस्तों टोल्युइन बनाने के लिए मेरे पास यहां बेंजीन होना चाहिए, बेंजीन बनेगा किसमें से दोस्तों, तो BDC किसमें से बनेगा, एनिलीन में से, सबसे पहले इसमें से मैं बनाऊंगा कौन सा सब्सटेंस दोस्तों, एनिलीन बनाऊंगा, क्या बनाऊंगा दोस्तों, दिस इज कॉल्ड योर एनिलीन। हाउ दिस एनिलीन इज ऑब्टेन दोस्तों, तो दिस एनिलीन इज ऑब्टेन बाय हॉफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन, दिस हॉफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन टेक प्लेस विद Br2+4NaOH आइदर KOH, तो यहां हो जाएगा -2NaBr -Na2CO3 -2H2, अगर KOH लगे तो -2KBr -K2CO3 -2H2 होगा, we can get aniline। अब यही aniline का आगे रिएक्शन करेंगे हम कौन सा, diazotization, this diazotization reaction takes place with NaNO2 plus कितना HCl दोस्तों, 2HCl, रिएक्शन टेक प्लेस इट 273 टू 278 केल्विन। ओके क्या होगा, तो ये जो एनिलीन है उसका कन्वर्जन हो जाएगा N2Cl, आप N2Cl लिखो आइदर कैसे लिखे, N ट्रिपल बॉन्ड NCl प्लस माइनस, सभी बात कैसी है दोस्तों सेम, इसका नाम है BDC, BDC का मतलब क्या, बेंजीन डाइसोनियम क्लोराइड सॉल्ट। ओके और फिर ये BDC में से मैं बनाऊंगा बेंजीन, क्या बनाऊंगा दोस्तों, तो यहाँ दो तरीके से हम बेंजीन बना सकते हैं, अगर मैं H3PO2 क्या ले लूं, H3PO2 इन द प्रेजेंस ऑफ कॉपर, ये रिडक्शन रिएक्शन है पहले दोस्तों, कौन सा रिएक्शन है, रिडक्शन, रिडक्शन रिएक्शन होगा किसके साथ, H2 के साथ, आइदर यहाँ आप तो H2O भी ले सकते हो, तो यहाँ से एक हाइड्रोजन Cl के साथ जाकर माइनस करेगा HCl, ये दो एनिलीन का क्या हो जाएगा, माइनस क्या,
N2 ये ऑक्सीजन ये H3PO2 में ऐड हो जाएगा माइनस मिलेगा क्या H3PO3 और एक जो हाइड्रोजन बाकी रहा वो यहाँ ज्वाइंट होकर मिलेगा क्या आपको बेंजीन ओके तो रिएक्शन मिला किसके साथ H3PO2 इन द प्रेजेंस ऑफ कॉपर ओके और फिर ये बेंजीन का 11 साइंस में पढ़े थे फिडल क्राफ्ट तो उसको हम बोलते हैं एफसी रिएक्शन लेकिन रिएक्शन का नाम क्या अल्काइलेशन दिस अल्काइलेशन रिएक्शन टेक प्लेस विद CH3COCl इन द प्रेजेंस ऑफ एनहाइड्रस AlCl3 इन द प्रेजेंस ऑफ व्हाट एनहाइड्रस AlCl3 एट 353 केल्विन टेंपरेचर दिस इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ बेंजीन ओके एंड आफ्टर द फिडल क्राफ्ट अल्काइलेशन यू कैन गेट टोल्युइन Either methyl benzene, okay? तो पहले क्या किया? Bromine reaction से aniline, फिर dihydration से BDC, फिर उसका reduction किया H3PO2CO के साथ, either मैं ethanol भी ले सकता हूँ दोस्तों। ये दोनों condition में मुझको मिलेगा क्या? Benzene और फिर उसका Friedel Crafts calculation किया, तो मिल गया क्या दोस्तों? Toluene, okay? और आखिरी question है हमारे पास, question number 9. क्वेश्चन नंबर 9 है कौन सा एनिलिन 2 क्या एनिलिन 2 बेंजाइल अल्कोहल क्या एनिलिन 2 बेंजाइल अल्कोहल एनिलिन का मतलब क्या दोस्तों तो ये रहा पहले समझ लो बेंजाइल अल्कोहल क्या है बेंजाइल अल्कोहल का मतलब क्या है बेंजीन के ऊपर CH2OH इसको मैं बोलूंगा बेंजाइल अल्कोहल और इसका IUPAC नेम होगा फिनाइल मिथेनॉल बेंजाइल अल्कोहल है क्या फिनाइल मिथेनॉल चाहिए किसमें से एनिलिन तो ये रहा आपका एनिलिन एनिलिन का मैं करूंगा पहले BDC डायहाइड्रेशन फिर उसका करूंगा कौन सा H3PO2 वाला तो बेंजीन मिलेगा फिर उसका करूंगा अल्काइलेशन तो मिलेगा टोल्युइन यहां तक तो कॉमन आने का ही है कि पहला वाला स्टेप नहीं करने का यहां से स्टार्ट करके यहां तक आ जाओ और फिर इसका आगे रिएक्शन करूंगा किसके साथ तो CH2 के साथ इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट एट 384 केल्विन टेंपरेचर बराबर इसको बोलते हैं साइड चेन रिएक्शन क्या साइड चेन रिएक्शन मतलब ये जो मिथाइल ग्रुप है उसका क्लोरीनेशन होगा और वहां क्लोरीनेशन होकर अपने को प्रोडक्ट मिलेगा कौन सा बेंजीन के ऊपर CH2Cl जिसका नाम है बेंजाइल क्लोराइड क्या नाम है बेंजाइल क्लोराइड क्यों क्योंकि इतना पार्ट को हम बोलते हैं कौन सा पार्ट बेंजीन के ऊपर CH2 वो पार्ट को हम बोलेंगे बेंजाइल और CH का मतलब क्लोराइड और उसके बाद रिएक्शन किया जाएगा किसके साथ तो एक्वायस KOH के साथ तो ये के और Cl मिलके हो जाएगा माइनस KCl और OH यहाँ से हो जाएगा वी कैन गेट बेंजाइल अल्कोहल जिसका यूपीसी नेम है फिनाइल मिथेनॉल ओके फ्रेंड्स तो इस तरह से हमको ये 9 कन्वर्जन करने का है इसके अलावा भी कोई भी कन्वर्जन आपको पूछ सकते हैं बेसिकली BDC कैसे बनता है वो एनिलिन कैसे बनता है वो एनिलिन रिडक्शन से भी बनता है हॉफमैन रिएक्शन से भी बनता है क्लोरोबेंजीन का एमोनोलिसिस करके भी बना सकते हो तो वी हैव टू सिलेक्ट द प्रॉपर रिएक्शन कि कौन सा रिएक्शन करने के बाद क्या मिलेगा ओके फ्रेंड्स तो थैंक यू वेरी मच अच्छी तरह से लिख लीजिए